ये देखो जी, घान में फंसे हुए हैं 3 ट्रैक्टर। एक फार्म ट्रैक 60 है, दूसरा महिंद्रा 575 XP प्लस है और तीसरा पावर ट्रैक यूरो 50। यूरो 50 फंसा हुआ था पीछे, लेकिन वो तो निकाल दिया जेसीबी ने। ठीक है, अब इन दोनों को ट्रैक्टरों को जो है महिंद्रा और फार्म ट्रैक को पावर ट्रैक निकाल लेगा। देखते हैं पावर ट्रैक निकाल पाएगा नहीं। देख लो, बाकी इतना कोई खास हो नहीं है, लेकिन दोनों फंस गए। अब क्या बोल रहे हैं महिंद्रा और फार्म ट्रैक के बारे में देख लो। महिंद्रा और फार्म ट्रैक वालों किसी काम के नहीं है ट्रैक्टर के। बाकी दोनों ट्रैक्टर एक साथ टोचन कर रखे हैं शायद। ये महिंद्रा और फार्म ट्रैक दोनों को तो मुश्किल निकाल पाएगा एक साथ। लो लो भाई, महिंद्रा तो निकाल दिया। मतलब ये देख लो, ज़रा ज़रा से फंसे हुए हैं, इनका खुद नहीं निकला ज़रा ट्रैक्टरों का। अब ड्राइवर की कमी कह लो या फिर कह लो ट्रैक्टरों की। 1-1 फुट फंसे हुए हैं, 1-1 फुट बस। और 1-1 फुट फंसने में ट्रैक्टर का जी निकल गया इनका। तो भाइयों, अब निकाल लेंगे पावर ट्रैक से फिर फार्म ट्रैक को। ठीक है, महिंद्रा बाहर होएगा। ये देखो, पावर ट्रैक पर रूटर जुड़ा हुआ है। ये देखो, एक तो महिंद्रा वाला ड्राइवर फिर फंसाएगा, ब्रेक मार रहा ट्रैक्टर का। अब बारी है फार्म ट्रैक 60 को निकालने की। वैसे देखो, फंसे हुए नहीं है ज़्यादा, इसमें ड्राइवर की गलती कह लो चाहे ट्रैक्टर कह लो, ज़रा ज़रा से फंसे हुए हैं। मतलब बस खाली टायर डूब रहे, रिंग भी ना डूब रहे सही से। तो भाई टोचन जोड़ रहे हैं रूटर में। हम देखते हैं पावर ट्रैक का कमाल निकाल पाएगा या नहीं। बाकी जो ज़्यादा कमी लग रही है वो लग रही है ड्राइवरों की, क्योंकि ट्रैक्टर में खास देखो फंसा हुआ है ना कोई सभी। अब देखते हैं फार्म ट्रैक निकलेगा या नहीं। ये भाई बेल हो गया टाइट और दे दिया दोनों ने रेस। ओ, बेल खुल गई। बेल बांधने वाले भी कमज़ोर पड़ रहे हैं। ये देखो, महिंद्रा निकलेगा खाली। चलो भाई, महिंद्रा तो होगा बाहर। ठीक है, महिंद्रा तो होगा बाहर। अब बारी है फार्म ट्रैक और पावर ट्रैक। फार्म ट्रैक 60 EPI वर्सेस पावर ट्रैक यूरो 50 प्लस। भाई बांधो जल्दी से। चलो जी, बेल बन चुकी है दोबारा से, और फिर देखते हैं एक बार। ये लो भाई, निकल गए। देख लो, मतलब कितनी आसानी से निकल गए। बात ये है कुल मिला के कि ट्रैक्टर ज़्यादा फंसे हुए नहीं थे। और इसमें जो ना गलती बोल सकते हो आप ड्राइवर की। तो कहते हैं ना, ट्रैक्टर कोई से कमज़ोर नहीं होता, कमज़ोर होता है ड्राइवर। चलाने वाले में जिगरा चाहिए। अब देखते हैं निकलेंगे खेत से बाहर या दोबारा। तो भाई चलो, तीनों ट्रैक्टर निकल चुके हैं बारी बारी से। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।